नमस्कार। शब्द युग्म अर्थभेद पिछले वीडियो से जारी। दस और दंस। दस अर्थात दस की संख्या और दंस अर्थात डंक। दंश और दंस। दंश अर्थात चुभन और दंस अर्थात डंक। दशन और दसन। दशन अर्थात दांत, दसन अर्थात नाश। द्वीप और द्वीप। द्वीप अर्थात हाथी और द्वीप अर्थात टापू। दीप और द्वीप। दीप अर्थात दीपक और द्वीप अर्थात टापू। देव और दैव। देव अर्थात देवता, दैव अर्थात भाग्य। दाय और धाय। दाय का अर्थ है देन और धाय का अर्थ है पालन करने वाली। धान और धान्य। धान अर्थात चावल, धान्य अर्थात अनाज। निर्वाद और निर्वात। निर्वाद अर्थात निंदा और निर्वात अर्थात वायुहीन। निर्वाण और निर्माण। निर्वाण अर्थात मोक्ष, निर्माण अर्थात रचना। निर्झर और निर्जर। निर्झर अर्थात झरना, निर्जर अर्थात देवता। निर्जन और निर्जर। निर्जन अर्थात एकांत, निर्जर अर्थात देव। पतन और पत्तन। पतन अर्थात नाश और पत्तन अर्थात बंदरगाह। पद्य और पद। पद्य का अर्थ है कविता और पद का अर्थ है पैर या शब्द। परीक्षा और परीक्षा। परीक्षा अर्थात कीचड़ और परीक्षा अर्थात जांच। पुरुष और परुष। पुरुष अर्थात नर और परुष अर्थात कठोर। पेय और प्रेय। पेय यानी पीने योग्य, प्रेय यानी प्रिय। प्रणय और परिणय। प्रणय अर्थात प्रेम और परिणय अर्थात विवाह। पानी और पानी। पानी यानी हाथ और पानी अर्थात जल। पर्यंक और पर्यंत। पर्यंक अर्थात पलंग और पर्यंत का अर्थ है तक। प्रसाद और प्रासाद। प्रसाद का अर्थ है कृपा और प्रासाद अर्थात महल। प्रथा और प्रथा। प्रथा अर्थात कुंती और प्रथा अर्थात रीति। प्रण और पर्ण। प्रण अर्थात प्रतिज्ञा और पर्ण अर्थात पत्ता। पुष्कल और पुष्कर। पुष्कल अर्थात पर्याप्त और पुष्कर अर्थात सरोवर। प्रस्तर और प्रस्तार। प्रस्तर अर्थात पत्थर और प्रस्तार अर्थात प्रसार। प्रकर और प्रकार। प्रकर अर्थात समूह, प्रकार अर्थात भेद। प्रकार और प्राकार। प्रकार अर्थात भेद और प्राकार अर्थात परकोटा। बात और वात। बात अर्थात वार्तालाप, वात अर्थात हवा। वदन और बदन। वदन अर्थात चेहरा, बदन अर्थात तन। व्याज और ब्याज। व्याज अर्थात बहाना और ब्याज अर्थात सूद। भीति और भित्ति। भीति अर्थात डर, भित्ति अर्थात दीवार। मद और मद्य। मद अर्थात अहंकार और मद्य अर्थात शराब। मोर और मौर। मोर अर्थात मयूर और मौर अर्थात मुकुट। लग्न और लगन। लग्न अर्थात मुहूर्त और लगन अर्थात उत्साह। व्याध और व्याधि। व्याध अर्थात शिकारी और व्याधि अर्थात बीमारी। व्रण और वर्ण। व्रण का अर्थ है घाव और वर्ण का अर्थ है रंग। वर्ण और वरण। वर्ण अर्थात रंग और वरण अर्थात स्वीकार करना। विधा और विद्या। विधा अर्थात ढंग, विद्या अर्थात शिक्षा। वृत और व्रत। वृत अर्थात गोला, व्रत अर्थात उपवास। विज्ञात और विख्यात। विज्ञात अर्थात विशेष रूप से ज्ञात। विख्यात अर्थात प्रसिद्ध। विपण और विपणन। विपण अर्थात बाजार और विपणन अर्थात सौदा। विपण, विपणी और विपणी। विपणी अर्थात दुकान और विपणी अर्थात दुकानदार। वस्तु अर्थात चीज और वास्तु अर्थात इमारत। व्याकरण और वैयाकरण। व्याकरण अर्थात शब्द शास्त्र और वैयाकरण अर्थात व्याकरण का ज्ञाता। सकल और शकल। सकल अर्थात समस्त और शकल
अर्थात चमड़ा। शंकर और संकर, शंकर अर्थात भगवान शिव और संकर अर्थात मिश्रण। शंकु और शंक, शंकु अर्थात नुकीला भाला और शंक अर्थात आशंका। शंख और शंभु, शंख अर्थात सीप या घोंघा और शंभु अर्थात शिव। शची और शुचि, शची अर्थात इंद्र की पत्नी और शुचि अर्थात पवित्र। सूची और सूचि, सूची अर्थात क्रमबद्ध लेखन और सूची अर्थात सुई। शशधर और शशिधर, शशधर अर्थात चंद्रमा और शशिधर अर्थात शिव। श्रोत और स्रोत, श्रोत अर्थात कान और स्रोत अर्थात झरना। शव और शब, शव अर्थात लाश, शब अर्थात रात। सुर और सूर, सुर अर्थात देवता, सूर अर्थात सूर्य। सूर और शूर, सूर अर्थात सूर्य और शूर अर्थात वीर। शिखर और शेखर, शिखर अर्थात चोटी, शेखर अर्थात मस्तक। शम और सम, शम अर्थात शांति, सम अर्थात समान। क्षिति और क्षिति, क्षिति अर्थात पृथ्वी और क्षिति अर्थात शाम। क्षिति और शति, क्षिति अर्थात शाम, शति अर्थात 100 वर्ष। षष्ठी और षष्ठी, षष्ठी अर्थात 60 वर्ष, षष्ठी अर्थात छठी। षष्ठ और षष्ठी, षष्ठ अर्थात 6 और षष्ठी अर्थात छठी। स्वजन और स्वजन, स्वजन अर्थात बंधु, स्वजन अर्थात कुत्ता। सीता और सीता, सीता अर्थात शक्कर और सीता अर्थात राम की पत्नी जानकी। सुत और सूत, सुत अर्थात पुत्र और सूत अर्थात धागा। सबल और शबल, सबल अर्थात बलयुक्त और शबल अर्थात रंग बिरंगा। सत और सत्य, सत अर्थात सत्य और सत्य अर्थात सार। सुध और सुधि, सुध अर्थात होश, सुधि अर्थात याद या स्मृति। सुधि और सुधी, सुधि अर्थात याद और सुधी अर्थात विद्वान। स्वर्ण और सुवर्ण, स्वर्ण अर्थात सोना और सुवर्ण अर्थात सुंदर रंग। सवर्ण और सुवर्ण, सवर्ण यानी ऊंची जाति और सुवर्ण यानी सुंदर रंग। सुरभि और सुरभि, सुरभि अर्थात सुगंध और सुरभि अर्थात देवताओं की गाय। हरण और हरिण, हरण अर्थात चोरी और हरिण अर्थात मृग। हरिण और हरिण्य, हरिण अर्थात मृग और हरिण्य अर्थात सोना। हर और हरि, हर अर्थात शिव और हरि अर्थात भगवान। हरि और हरि, हरि अर्थ भगवान और हरि अर्थात हरे रंग की। हेम और होम, हेम अर्थात सोना, होम अर्थात हवन। धन्यवाद।